हेलो पीहू जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है, किसी को आपसे बात करना है, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। हेलो पीहू जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। पीहू मैडम, आपका फ़ोन आया है, अब बात को समझो और फ़ोन उठा लो, वरना फ़ोन कट जाएगा और कोई आपसे नाराज़ हो जाएगा। पीहू मैडम, कृपया करके 1 मिनट का समय निकालें और बात कर लीजिए। हेलो पीहू मैडम, प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़ पिक अप द कॉल।